हे गैस मेरे मैंने अभी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A5 एंड A5s के बारे में। गाइस आ चुका हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप आएगा देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ओपन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जी बोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकेंड ओपन दिया आता है प्रीफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम कंट्रोल कर पाते। अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।